अगर आपको खांसी की बहुत ज़्यादा समस्या है और आपको ब्रोंकाइटिस की भी प्रॉब्लम है, तब UB12 नाम का एक पॉइंट आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। थंब के बैक साइड मिलेगा, सेंटर से एक सीधी लाइन विजुलाइज करें तो इनर साइड हमें ये पॉइंट मिलेगा UB12। इस पर 2 से 3 बार प्रेशर दीजिए और यहाँ पर आपको बियोल मैग्नेट का वाइट वाला पार्ट स्किन पर अप्लाई करना है, लेफ्ट हैंड में भी और राइट हैंड में भी। आप रात को इसको लगाकर सो जाएं, सुबह हटा दें, आपकी जो खांसी की समस्या है उसमें आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आप ये मैग्नेट्स ऑर्डर करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप इन्हें वहां जाकर ऑर्डर कर सकते हैं।